देखो भाई, हम खड़े हैं मोटर स्कूटर स्कूटी पे दुकान पे ठीक रिपेयरिंग कराने के लिए। ये देखो ये दुकान है और यहाँ ये ब्रेड समोसा चाय ये सब बनाने लग रहे हैं। चाय समोसा ब्रेड पकौड़ा ये सब दुकान है। ये देखो भाई, आज वीडियो बना रही हूँ तुम्हारी। आ जाओ भाई, देखो गरम गरम ब्रेड पकोड़े बन रहे हैं और समोसे और चाय ठंडी में। आ जाओ सभी लोग, खाओ टेस्ट करके बताओ। देखो ये भैया और दीदी बना रहे हैं, बहुत टेस्टी बनाते हैं, खा के देखो फिर पता चलेगा। देखो भाई, ये देखो सभी। चलो भाई, वीडियो कैसे लाइक करना सकते हैं।